पाठ पांच। लिंग। लिंग का अर्थ है चिन्ह अथवा निशान। पुरुष जाति की पहचान कराने वाले संज्ञा शब्द पुल्लिंग तथा स्त्री जाति की पहचान कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। अध्यापक चेतन को पढ़ा रही हैं। सविता माँ के साथ बाजार जा रही है। ऊपर दिए गए वाक्यों में व्यक्तिवाचक संज्ञा चेतन और जातिवाचक संज्ञा अध्यापक पुरुष या नर जाति का बोध कराते हैं। इन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा माँ तथा व्यक्तिवाचक संज्ञा सविता से स्त्री या मादा जाति का बोध होता है। इन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। परिभाषा। शब्द के जिस रूप या चिन्ह से यह ज्ञात होता है कि कोई संज्ञा पुरुष जाति की अथवा स्त्री जाति की है उसे लिंग कहते हैं। लिंग के भेद। लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग स्त्रीलिंग। पुल्लिंग जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन्हें पुल्लिंग कहते हैं, जैसे छात्र, बूढ़ा, मुर्गा, बैल, मोर, बकरा। स्त्रीलिंग जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे छात्र, बुढ़िया, मुर्गी, गाय, मोरनी, बकरी। सभी संज्ञा शब्द प्राणी नहीं होते। ऐसे शब्दों में पुल्लिंग की पहचान करना थोड़ा कठिन होता है। इन संज्ञा शब्दों में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान दो प्रकार से होती है, उनके साथ लगे विशेषण द्वारा, जैसे खट्टा, खट्टी, नींबू खट्टा है, लीची खट्टी है। खट्टा विशेषण शब्द से पता चलता है कि नींबू पुल्लिंग है। खट्टी विशेषण शब्द से पता चलता है कि लीची स्त्रीलिंग है। उनके साथ लगी क्रिया द्वारा, जैसे पहना, पहनी, शाहिद ने कोट पहना है, रोहित ने कमीज पहनी है। पहना शब्द से पता चलता है कि पहनने वाली चीज पुल्लिंग है, अर्थात कोट पुल्लिंग है। पहनी शब्द से पता चलता है कि पहनने वाली चीज स्त्रीलिंग है, अर्थात कमीज स्त्रीलिंग है। ध्यान रखिए, शब्द चाहे सचीव हो या निर्जीव, वह पुल्लिंग होता है या स्त्रीलिंग। ऐसा कोई शब्द नहीं होता जिसका कोई लिंग ना हो। नीचे दिए गए निर्जीव शब्दों में लिंग भेद देखिए। पुल्लिंग चमचा, चांद, तारा, पपीता, हलवा, जूता, पैर, घुटना, माथा, सिर, पेट, पालक, दूध, पलंग, मकान, पानी, तेल, रस, टमाटर, बाजार। स्त्रीलिंग ककड़ी, गाजर, मूली, नदी, टांग, चप्पल, धूप, रेलगाड़ी, सब्जी, दुकान, हवा, कार, बस, कटोरी। नीचे कुछ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द दिए गए हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और याद कीजिए। पुल्लिंग स्त्रीलिंग। अध्यापक अध्यापिका। ऊंट ऊंटनी। कुत्ता कुतिया। गायक गायिका। गुड्डा गुड़िया। घोड़ा घोड़ी। चाचा चाची। चूहा चूहिया। छात्र छात्रा। जादूगर जादूगरनी। ताऊ ताई। दर्जी दर्जिन। दादा दादी। देव देवी। धोबी धोबिन। नौकर नौकरानी। नाना नानी। नाई नाइन। पंडित पंडिताइन। पुत्र पुत्री। पुरुष स्त्री। पिता माता। प्रधानाचार्य प्रधानाचार्या। बैल गाय। बालक बालिका। बकरा बकरी। बेटा बेटी। बूढ़ा बुढ़िया। बाघ बाघिन। बाप माँ। भाई बहन। भिकारी भिकारिन। मुर्गा मुर्गी।
मोर मोरनी, माली मालिन, राजा रानी, लेखक लेखिका, लड़का लड़की, शेर शेरनी, शिष्य शिष्या, हाथी